अभी आपको हमारा चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब करना ना भूले। आप देख रहे हैं जी न्यूज 18, हर खबर का सच यानी पूरा। राजनीतिक दुनिया की हर कंपनी कर रहे अपराध पर कसा सजा, किसने किया भ्रष्टाचार और कौन है अपराधी, हर खबर का सच यानी पूरा सच देखना ना। About Annie Zaidi is that Annie Zaidi is one of those rare contemporary writers who have dabbled with various styles, poetry, novels, short stories, articles, play strips, and even a few short films. Zaidi is the editor of Unbound, 2000 Years of Indian Women's Writing, and the author of Gulab, Love Stories, #1-14, and Known Turf, Bantering with Bandits, and Other True Tales, co-author of The Good Indian Girl, and has had her work published across several Indian and international anthologies and journals, including Mumbai Noir, Women Changing India, and Grift Review 49. Also, our grandparents recalled Zaidi, who was chanting nursery rhythms and by the time she was 3 and reading independently by the time she was 6. Next up in the panel, we have Sridhar Raghavan, who will conduct the conversation for the evening. A brief introduction about Sridhar Raghavan. He has had popular films scripted by, including Khaki and Bluff Monster, TV series written by him like Ahadri Jagannath. We know him, it's okay. Okay, so as you know him, this is the brief about. And last but not least, the author himself, Mr. Albert Sinclair. Sir,
Paper article on him says that if Spike Lee were to make a movie on Mumbai's ghettos and its famous residents, Abid Surdi should be considered to author the screenplay. Born in Gujarat in 1935, Abid Surdi is the author of over 80 books spanning across categories like fiction, poetry, theater, reportage, and comics. He is the co-creator of Bahadur, India's first comic book superhero. His environmental activism has led him to be called a one-man NGO, especially when it comes to water conservation. Surti, Mr. Surti, he stays in Bombay, as we all know. And can I request any anxiety to please commence the event by reading and introducing us with the book? We just walk it around a little bit and So my brother is going to release the book and do it properly. So we're going to figure out what that means, but ta-da, whatever. No, you can all hear me. Great. I don't have to give any long speech. We'll just sit and chat. But first, I'll just do the tearing open the cover and all that. One sec. Before she starts talking about the, I thought there'll be a little, I didn't prepare anything to say, but I should say a few words at least. So I'm just happy to be here because when I was called for this, and I have not met Abid sir for a very long time. I've not met him at all. I just know him from his work, and so we are all fans of Bahadur. And when Bahadur first came out, he had to fight not just dacoits, but also had to fight, because we all were from Phantom and Mandrake and that generation, and that went off and this came in. So initially I used to be like, what's this? And slowly it started winning us over, So about this book, I began reading it yesterday and I've finished about more than half of it. So I will not talk too much about the book, but we'll discuss about the book and so on. But it's whatever I've read so far, it's fascinating. And it's like a Eastman color documentary on, smuggling in the 60s and 70s, So I think we should just start the book. It's based on this friendship. That all that will be there in the about the book. But what for me is fascinating is, as I'm reading it, I'm suddenly thinking, is it for real or is this fiction or is it fact kind of a thing? And both the stories are so riveting that I see a lot of filmmakers here, so I'm sure it's going to be in somebody's eyes, Okay. Sorry. दो हफ्ते की फिल्म बिकी रियल गोल्ड माइन, तो उसके बाद में फिर ये हुआ वर्किंग सिस्टम जो है कि तीन साल में एक फिल्म बनाते थे,
तो तीन साल तक तो बॉबी का नए सब्जेक्ट की तलाश शुरू हुआ। मुझे राज साहब ने फोन पर बता दिया था कि अभी भाई हम आपका सुरती साहब मुझसे कहते हैं, तो सुरती साहब हम आपका सब्जेक्ट आप नहीं बना सकते क्योंकि अब डिस्ट्रीब्यूटर कह रहे हैं दूसरी लव स्टोरी दे, और आप जानते रहो बनाया था, किसी को याद हो तो जानते रहो। हाँ, वो टेढ़ा सब्जेक्ट था, तो बोले अब मैं रिस्क नहीं ले सकता। मैंने कहा फाइन, तो फिर कहानी की तलाश शुरू हुई। तीन साल के बाद ये मुझे बात, ये बॉबी हिट होने के बाद बताया। अब तीन साल के बाद फिर कहानी की तलाश शुरू हुई, तो राज साहब ने कहा, फिर मुझे बुलाया गया, फिर थोड़ा और काम हुआ स्क्रिप्ट पर, कुछ फाइनल टचेस डाले गए। ये काम Can you tell us about one or two of your other books, and how do you pick your themes? Yes, good question. मैं थीम जो है ये माहौल में इतने थीम पड़े हुए हैं कि माइंड अगर खुला है तो थीम ऑटोमेटिक आ जाता है। दूसरा नेबरहुड कहेंगे, नेबरहुड अवार्ड विनर ऑल्सो, जो बहुत बड़ा अवार्ड मिला है, जरा प्लीज मुझे क्या उसका नाम क्या है अवार्ड का? नहीं, रिसेंटली शी वन द बिगेस्ट अवार्ड एंड आई एम प्राउड ऑफ हर दैट शी इज माई फ्रेंड। So just before we wrap, I wanted to let you all know that we have copies of the book in the store. They should be there ahead. If you'd like to buy them, I'd like you to buy them. If you'd like to buy them and get them signed, then sir's here. And it's like open house. Here we are. So, and yeah. Thank you so much for coming by. Really appreciate the fact that you took out the time. Do read the book. And sir's here in case any of y'all would like your copies signed. Thank you so much for everything. I'm like the Jurwa version. कौन सा लाइब्रेरी है? थैंक यू सर, किधर जा रहा सर? यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे मैम यहाँ पे थैंक यू। क्या किस क्वेश्चन क्या था आपका? बस मैं ये सूफी बुक के लिए, क्योंकि मैं आबिद सर से मिलना चाहता था, मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और किताब मैंने 80% पढ़ी है, मैं खत्म रात को ख़त्म कर लूँगा और बहुत ही मतलब मज़ेदार दिलचस्प, इट्स लाइक यू नो 70s का पूरा जो वो माहौल है, जो क्राइम है, जो हम लोग फिल्मों में देखते थे ना उसके बारे में, और आप तो जानते हैं कितने मज़ेदार आदमी हैं, तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैं आया हूँ यहाँ। आज मुझे काफ़ी कुछ नया सीखने के लिए मिला, सुनने के लिए मिला, नहीं मेरे लिए नहीं, बस उनकी जो सिंपलिसिटी की, जो उनकी मतलब जो मंत्रा है ना, बस वही है, वही चीज़ है जो मैं भी मतलब जितना हो सके मैं मानने की कोशिश करता हूँ कि एज लॉन्ग एज यू आर डीप डाउन हैप्पी इनसाइड, बाकी कुछ फर्क नहीं पड़ता है, जस्ट वर्क हार्ड एंड डू योर थिंग, बाकी मतलब वही जो उनका एटीट्यूड है वो मैं मतलब बहुत उससे इंस्पायर्ड हूँ। नहीं यार, हमको तो सब, अभी मैं आजकल उतना नहीं पढ़ता हूँ जितना मैं पढ़ता था क्योंकि उतना टाइम नहीं मिलता है, लेकिन आई टू राइट ऑल काइंड ऑफ थिंग्स, मतलब फिक्शन नॉन फिक्शन दोनों पढ़ता हूँ, एंड दिस वन इज़ लाइक मतलब जैसे हम लोग जब कॉलेज में था, गॉडफादर जब पढ़े थे ना, जब कैसा एक पूरा एक लाइफ एक ईरा एक हमारे सामने आता है, इस टाइप की किताबें हैं, तो ये इंग्लिश ट्रांसलेशन में आई है, तो अभी बहुत और लोग और बहुत लोग पढ़ सकते हैं। ओके सर, आपने जैसे कहा वैसे इस पे बहुत ही अच्छी स्टोरी है, तो मूवी भी बन सकती है, तो ऐसे कौन जो है जो कैरेक्टर्स ये प्ले कर सकता है इन सोफी ये दोनों कैरेक्टर्स इसमें मज़ेदार है, तो मुझे अभी तक मैं कास्टिंग का मैं उनसे पूछा मैंने कि वो कौन किसको चाहेंगे अपना रोल प्ले करने के लिए, लेकिन मैंने अभी तक सोचा नहीं, लेकिन इट्स एनी एक्टर वुड कैन गिव हिज राइट आर्म फॉर दिस काइंड ऑफ अ कैरेक्टर। नेक्स्ट मेरा काम चल रहा है, स्क्रिप्ट चल रहा है, एक वॉर फिल्म पे एक स्क्रिप्ट चल रहा है, वो अभी ख़त्म हो जाएगी, इस साल के आखिर हम शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं। Thank you.
अरे मैंने ऑलरेडी कल बोल दिया, हमारे दूसरे इसमें फंक्शन में बोल दिया ऑलरेडी उसके बारे में, अभी मुझे यहाँ उसके बारे में मत पूछो, यहाँ मैं किताबों के बारे में पूछो। थैंक यू हाँ, बुक तो डेफिनेटली इंटरेस्टिंग है, पर आबिद सर, आबिद मैं उनको अंकल बुलाती हूँ, और मुझे लगता है उनकी जो जर्नी है वो बहुत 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 ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, और मुझे लगता है कि यू नो एवरीवन शुड रीड दिस बुक एंड गो थ्रू द जर्नी। अभी आपने भी शायद सुना होगा, उन्होंने जितनी सारी उनकी पर्सनल जर्नी के बारे में बोला है, और इट्स वेरी इंस्पायरिंग, और बहुत कुछ सीखने को मिलता है आबिद अंकल के पास। मैं उनको इसके अलावा एक वाटर हीरो के इससे भी मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ, क्योंकि वो काफ़ी पानी के ऊपर काम करते हैं और मैं भी थोड़ा बहुत पानी के ऊपर काम करती हूँ, तो वहाँ पे हम लोगों ने काफ़ी वक्त साथ में बिताया है, और मेरी हमेशा मेरी जितनी भी समस्याएं मैं हमें उनके पास लेके जाती थी कि अंकल ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, और वो उन्होंने हमेशा मेरी समस्या को सुना है, और बस यही बात बोल रहे थे जब अभी यहाँ बोला है कि हैप्पीनेस इज़ मोर इम्पॉर्टेंट, हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, तुम बस पेशेंस रखो। तो आई थिंक यू नो वो एक होता है ना एक मेंटर, एक ऐसा इंसान जो आपकी बातें सुनने के लिए तैयार हो और आपको समझने के लिए तैयार हो, ऐसे आबिद अंकल हैं। तो आई एम सो हैप्पी टू बी हियर। मैं बहुत ज़्यादा अरे बहुत सारे हैं, मैं एक से कहाँ से शुरुआत करूँ। अभी तो मुझे पहले सूफ़ी पढ़नी है, वो मैंने नहीं पढ़ी है, तो मुझे वो पहले पढ़नी है, पर किताबें तो हमारा ख़जाना है, और मुझे लगता है कि हम हर एक के पास वो ख़जाना होना चाहिए, क्योंकि मैं एज अ एक्टर और एक इंसान कहाँ से किरदार लाऊँगी, किताबों से ही बहुत सारे किरदार मेरे जो है वो निकलते हैं, तो बस वही जैसे It's very very important. Okay, Rashmi, sacred gift second part of what miss किया जा रहा है आपको? I know. आपने देखा तो कैसा लगा, कैसा response है आपको जो मिल रहा है? नहीं, रिस्पांस तो मिस कर रहे हैं, कैसा रिस्पांस? हाँ, मुझे काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं कि वो लोग सुभद्रा को मिस कर रहे हैं, पर सीज़न टू भी काफ़ी हद तक उसको सराहा गया है, काफ़ी पसंद कर रहे हैं लोग, तो अच्छा है। किरदार की मतलब जर्नी सीज़न वन में ख़त्म हुई है, पर शायद दूसरे किरदार की जर्नी अभी शुरू हो जाएगी, तो आप उसको भी पसंद करें, मेरी आपसे आशंका है। अच्छा, अब हर एक का एक अपना नज़रिया देखने के लिए, अब मैं उसके लिए कुछ नहीं कह सकती, जैसे सीज़न वन के लिए भी काफ़ी ये किया गया था, पर इट्स ओके, मतलब हर एक को अपना अपना जो जिसको जो पसंद है वो, पर मुझे लगता है सराहा ज़्यादा गया है, क्रिटिसिज्म तो इज़ ऑलवेज पार्ट ऑफ आर इंडस्ट्री, सो इट्स ओके। थैंक यू सो मच। आप लोगों ने किताब ली जी? ओके, आबिद सर, जो आज आबिद जी की जो बुक लॉन्च हुई है सूफी, क्या कहना चाहेंगे, कितना टची था, और जो स्टोरीज जो है बहुत अनोखी है, अलग अलग कॉन्सेप्ट है उनकी, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? उसके बारे में तो बाद में कहूँगा, लेकिन आबिद सर के बारे में कहना चाहूँगा कि मैं जब 8 साल का था, और ऐसे ही जैसे उन्होंने अपनी कहानी बताई कि वो कबाड़ी की दुकान से कुछ, लेकिन ऐसे ही मेरे हाथ एक कोई मैगजीन लगी थी, उसमें डब्बू जी का एक कार्टून स्ट्रिप उनका आता था, तो मैंने वो पढ़ा था पहली बार, 8-10 साल का था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन बहुत छोटा था उस वक्त, तो वो पूरी वो भी याद है मुझे कि डब्बू जी उसमें किसी को समझा रहे हैं कि हेल्दी रहने के लिए आपको रोज़ाना इतनी एक्सरसाइज करनी चाहिए, ये खाना चाहिए, वो खाना चाहिए। सामने वाला से पूछता, डब्बू जी आप कितने साल से ये काम कर रहे हैं? तो बोले मैं सोच रहा हूँ मैं कल से शुरू कर दूँ। तो वो इतना मुझे उसने प्रभावित किया था कि ह्यूमर भी है अपने आप में, सटायर भी है। तो तब से मैं आबिद सर का फ़ैन हूँ, 10 साल की उम्र से, और आज ये मेरी खुशकिस्मती है कि मैं उनके बुक लॉन्च में यहाँ उनके हाथ की ऑटोग्राफ बुक मुझे रिसीव करने का मौका मिला है। जहाँ तक किताब की बात है, वो मैंने अभी तक पढ़ी नहीं है, पहली फुर्सत में इसको पढ़ूँगा और कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुँचा सकूँ और लोग पढ़ें इसको, क्योंकि पढ़ना इसलिए भी ज़रूरी हो गया कि ये पढ़ाई का दुश्मन मोबाइल हाथ में आ गया है, और इसने इस ख़जाने से सबको दूर कर दिया है, जिसमें मैं भी एक शामिल हूँ, मैं भी दूर हो गया हूँ इस मोबाइल की वजह से, और
कोशिश यही है सबके लिए भी अपने लिए भी कि थोड़ा सा इससे कट ऑफ करके थोड़ा सा इस तरफ आएं। इस ख़जाने में बहुत कुछ है, ज़िंदगी के नज़रिए बदल जाते हैं, कोई एक किताब आपका सोचने का नज़रिया बदल देता है और आपकी ज़िंदगी बदल जाती है। तो मैं लोगों से अपील करूँगा किताबें पढ़ें, किताबें बहुत ज़रूरी हैं, किताबें हमें एक बेहतर इंसान बनाती हैं। मैं आपको सच बताऊं, मैं छोटे शहर से हूं, सहारनपुर से हूं, और वहां पर जब मैं मेरा बचपन गुजरा तो एंटरटेनमेंट का एक ही साधन था किताबें। तो मैंने शुरू किया था स्ट्रीट लिटरेचर से, वेद प्रकाश शर्मा के नावल में पढ़ता था, और वो पढ़ते पढ़ते फिर मेरी पढ़ने में बहुत इतनी रुचि जगी कि मैं इंटरमीडिएट तक आते आते काफ़ी बड़े बड़े राइटर्स पढ़ डाले थे। मतलब मंटो मैंने 12वीं क्लास के दौरान पढ़ लिया था, या मेरा फेवरेट राइटर है मैक्सिम गोर्की रशियन, वो मैंने तब पढ़ लिया था। फिर जो जो जब जब जहाँ जहाँ मौका मिला पढ़ने का मैं पढ़ता गया, और मैं आज जो भी हूँ, जितना भी एक ह्यूमन एज ए ह्यूमन बीइंग जितना भी मैं मेंटली ग्रो किया हूँ, वो उसी पढ़ाई की वजह से ग्रो कर पाया हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा मौका मिला कि मैं पढ़ पाया, ऐसे माहौल में रहा कि किताबों से मेरा रابطہ रहा। तो मैं फिर से ये कहना चाहूँगा कि हम इससे कटे नहीं, एक बहुत बड़ी चीज़ है किताबें, चाहे उसको किसी भी वर्जन में पढ़े, भले ही आप वो डिजिटल किंडल कैसे भी पढ़ें, किताबें पढ़ें बहुत ज़रूरी हैं। कोई नाम से अभी थोड़े पहले जिक्र हुआ था कि इस पे मूवी भी बनने वाली है, बहुत ही अच्छा उम्दा बनेगी, सो ऐसा कोई कैरेक्टर इस पे जो आप स्पेशली ऐसा प्ले करना चाहें, ऐसा कोई? देखो मैं तो इतना लालची किस्म का इंसान हूँ, यही कहूँगा कि आबिद सर वाला रोल मैं करूँगा, तो मैं क्यों बोलूँ कि मुझे उसमें कहीं साइड में घुसा दो। और मेरे दिमाग में तो इनका जो पानी वाला जो इनका मिशन है, जो घर घर जाके बूंद बूंद जो बचाते हैं ये, और कितने मिलियन लीटर पानी बचा चुके हैं, वो सब्जेक्ट, वो जब से मैंने सुना है तो मुझे लगता है कि उस सब्जेक्ट के अंदर एक कहानी है, एक अचीवर की कहानी है जो पर्दे पर आनी चाहिए। और मैं तो इनसे एक दो बार मिला भी हूँ इस लालच में कि कभी ये इस कहानी पे बने, तो मैं अभी सर वाला रोल करूँगा, थोड़ी दाढ़ी बढ़ा के सफ़ेद हो जाएगी, तो मैं वो रोल करना चाहूँगा। ओके सर, एनी अपकमिंग प्रोजेक्ट आप कोई शेयर करना चाहेंगे? अभी मेरी फिल्म नक्काश आप लोगों ने देखी थी, वही घूम रही है थोड़ा इधर उधर, अभी उसी की कोशिश जारी है, किसी OTT प्लेटफॉर्म पर आए लोग देखें ज़्यादा से ज़्यादा। उसके अलावा फिल्म अभी आ रही है, लेकिन मुझे प्रोड्यूसर्स ने पट्टा बांधा है, नहीं बता सकता नाम, थोड़े दिन में बता दूंगा। उसके अलावा एक वेब सीरीज़ आ रही है हसमुख नेटफ्लिक्स पे, वो आप ज़रूर देखें, बहुत अच्छी कोशिश है और आपको मज़ा आएगा उसे देखने। एक्सपेक्टेशन के लिए नहीं लिखते हैं, हम लिखते हैं हमारी खुशी के लिए। अब इट डिपेंड्स ऑन पीपल हाउ दे एक्सेप्ट इट। जी और सर, जिस तरह से इसका कवर पेज है जो डिज़ाइन किया गया है, जी, इसके पीछे कुछ खास वजह? उसमें उन लोगों ने, दिस इज डिज़ाइन बाय पेंगुइन, और जैसे दो बच्चों की कहानी है जो कैसे आगे बढ़ते हैं ज़िंदगी में, तो कवर डिज़ाइन पर उन्होंने दो बच्चों के डिज़ाइन बनाई है। ओके सर, हमने अभी थोड़े टाइम पहले बात की थी श्रीराम राघवन जो डायरेक्टर है, ये इस पे बुक बननी, ये फिल्म बननी चाहिए, और वो उन पे सोच भी रहे, तो आपके हिसाब से ऐसा कोई कैरेक्टर जो परफेक्ट प्ले कर सकता है आपका या दूसरे का जो कैरेक्टर है? अब ये बड़ा मुश्किल काम मेरे लिए, मेरे मतलब मैंने कभी उस पहलू पर सोचा ही नहीं कि कभी इसकी फिल्म बनेगी और उसमें कौन हीरो बनेगा। मेरा काम एज ए राइटर लिखना है और मैं लिखता चला जा रहा हूँ। ओके अभी सर, ये शायद तक थर्ड लैंग्वेज होगा, पहले गुजराती, अब इंग्लिश, आगे कोई और लैंग्वेज जिसमें आप डब करना चाहे या लिखना चाहे? नहीं, ये तो मतलब पिकअप होती है, जैसे मेरे और उपन्यास है जो गुजराती में लिखे थे ओरिजिनल, गुजराती से हिंदी में, इंग्लिश में, और इंडिया की कई जबानों में है। जैसे काली किताब का मैंने अभी जिक्र किया था, तो वो काली किताब जो है दुनिया की इंग्लिश में भी आई और 7 और जबानों में आई, प्लस केरला में बेस्ट बुक ऑफ द ईयर का उसको अवार्ड भी मिला। सर, जितने भी यंग ऑथर्स हैं, मतलब जो लिखना भी चाहते हैं, तो उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैसेज यही है कि अगर लिखना चाहते हैं तो कोशिश करें। कई लोग ऐसे हैं कि जो सोचते ही रह जाते, नहीं मुझे लिखना है, लेकिन वो लोग प्रयास नहीं करते। एक बार आप प्रयास करके देखें तो यू कैन, एनी बडी कैन मेक मिरेकल। आप लोग जहाँ जितने यहाँ खड़े हैं,
सब एक एक कहानी लेकर खड़े हैं। आपकी ज़िंदगी में कोई तो हादसा बना होगा, कोई तो सिचुएशन आई होगी कि जो स्टोरी बन सकती है, लेकिन लोगों को ये डर, अरे यार मैं तो नहीं लिख सकता, तो फिर वो वैसा ही रह जाता। जी सर, सर आजकल सीनियर सिटीजन्स को लेकर बहुत सारे इशू है, तो कभी आपने उन पे लिखने का नहीं सोचा? किसके किसकी बारे में? सीनियर सिटीजन्स। सीनियर सिटीजन का मैंने एक उपन्यास लिखा है जो काफ़ी लोकप्रिय हुआ, उसका नाम है 72 साल का बच्चा, के उम्र के उस पड़ाव में आकर कैसे जीना चाहिए, वो सिखा रहा है सारे सीनियर सिटीजन को। ओके लास्ट सर, जो कोई एक मैसेज देना चाहे जो आपके बुक के थ्रू सभी लोगों को दर्शन। बुक में यही मैसेज है कि वो काम करो जो आपका मन कहता है। दूसरा ये है कि आप ब्लाइंड फॉलो मत करो किसी को भी, चाहे वो पॉलिटिशियन हो, चाहे मुल्ला पंडित हो, जो भी हो, आप डिसाइड करो कि भी आपको क्या करना है, क्या सही है, क्या गलत है। अगर उनकी लकीर पर चलोगे, मे बी वो सही हो, मे बी वो गलत भी हो, तो आप फंस जाते हैं। थैंक यू, थैंक यू। प्लेजर। यदि आपके शहर में आसपास कोई घटना दुर्घटना या किसी तरह की खबर है तो जी न्यूज कैंटीन पर वीडियो सहित पूरी और हमारे जी न्यूज कैंटीन को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।